तो हम लोग का एरिया में नहीं मिला, उन्होंने शायद ऑनलाइन से मंगाया था, तो ओरिजिनल ही है। तो आप क्या करता है, आवाज़ करता है। तो हम लोग परसों भी खुले थे मगर आवाज़ बंद नहीं हुआ। तो जिनका गाड़ी उन्होंने बोला मीटर खोल के इसका अंदर से पेलेट हिलता है, तो इसलिए आज हम लोग को फुल खुलना पड़ेगा। तो दोस्तों वीडियो फुल देखे और देखते, हम लोग कोशिश भी करते ये काम हम लोग सक्सेस कर पाते या नहीं पाते, हर चीज़ हम शेयर करेंगे। तो इसको खुलो, इधर का 10 नंबर का बोल खुल दे, इधर का एलिंग की था 10 नंबर लग जाएगा, इधर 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 यही सब, ठीक है ना। अभी हम लोग ओपन करते, रुको थोड़ा चलना होगा पार्टी, चलो 1 मिनट ऐसे चारेंगे, थोड़ा आ गया ना 1 मिनट। इसका कपलर खुलना पड़ेगा वायर का, खुल गया। हाँ तो दोस्तों देखिए, चलो ये गाड़ी फिर वॉश भी करना है, तो कोई बात नहीं, चाबी कर देते बंद है। ओके फिर रख देते, गाड़ी हो गया थोड़ा दूसरा मॉडल, ऐसा भी गाड़ी चलेगा। अच्छा 1 मिनट, ये डिजिटल हो गया ना, तो एक बार देख लेते। हाँ चलेगा भाई, चलेगा, बिल्कुल सही है, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो गाड़ी फुल वॉश करेंगे, ठीक है ना, अच्छा सा, और इसको रिपेयर करेंगे अच्छा से। तो दोस्तों चैनल पे अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फटाफट से गाड़ी को करते बंद, और यहाँ मेरा आदमी पार्ट सब साफ सुथरा कर रहा है। चलो यहाँ पे खुलते हैं, तो मेट उठ लाओ एक तो दोस्तों 4 में बोला 2 स्क्रू हम लोग खोल ले, ठीक है ना, टानो इसको। अब इसको हम लोग खोलने का कोशिश करेंगे। तो 8 नंबर बोल सब खोल लेते फटाफट से, ये 8 नंबर। तो दोस्तों 1 2 3 4, ठीक है ना, तो फटाफट से खोल लेते। तो दोस्तों हम लोग खोल ले, देखिए यहाँ पे फंक्शन है, पे LED है ना, सब यही सब जलता है दोस्त। तो यहाँ पे रख दे इसे, भाई ऐसे रुक जा, भारी बहुत है ना, रुक जा। और देखे इधर से हम लोग यहाँ पे हाथ, तो दोस्तों देखिए पकड़ो इसको। तो दोस्तों यही आवाज़ करता है, देखो यही ठो, ठीक है ना। यहाँ पे स्क्रू लूज है, इसको टाइट करो। अभी हम लोग का पास जुगाड़ भी है, टाइट करो, हिसाब से टाइट करना। हो गया ना टाइट, छोड़ दो। तो दोस्त अभी ये क्या होता है, नहीं हिलता है, आवाज़ बंद, बिल्कुल बंद। तो अभी हम लोग प्रॉब्लम यहीं पे था, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, इसको फिट करेंगे। हाँ फिट करेंगे, प्रॉब्लम तो सॉल्व हो गया। फिर भी हम लोग ट्यूब का वाशर डाल देंगे, ट्यूब है ना, ऐसे हम लोग वाशर डाल के फटाफट से इसको फिटिंग कर लेते। तो दोस्तों हम लोग की फिट कर दे, ट्यूब का गेटेज भी बना दे, ठीक है ना, एक छोटा छोटा बना के फंसा दे, और इसका आवाज़ अभी बिल्कुल बंद। तो फटाफट से हम लोग फिट कर लेते हैं इसमें। तो दोस्तों यहाँ पे बॉडी में हम लोग फिट कर चुके हैं। अब थोड़ा सीधा करके दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देखो, अब हम लोग गाड़ी में करेंगे इसको फिट। तो यहाँ पे रखते हैं। तो दोस्तों इसका वायर को हम फंसा दे, कपलर इसको अंदर घुसा देते हैं, और अब इसको हम फंसाते हैं, ठीक है ना। मेरा आदमी उधर काम कर रहा है, एक सीट कवर लगा रहा है, सीट कवर। अभी टाइम हो गया, देखिए 10 बजने वाला है। तो फटाफट से हम इसको फिट कर लेते, कवर फिट करके सीट फंसाते, फिर इसको करेंगे अच्छा से वॉश। ये फंसाने के बाद टेस्ट ड्राइव करके बताते प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं। तो दोस्तों सीट फंसा ले, आप पीछे वाला फंसाओ। अब पीछे वाला हम लोग फंसा रहे हैं, इधर टैंक भी फंस चुका है। तो दोस्तों यहाँ का नाट में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया, ये फंसता नहीं, हर चीज़ कंप्लीट हो गया। तो अभी इसको खोलते हैं और अंदर से देखते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे प्रॉब्लम हो गया, तो ये सॉल्व कर लेते हैं। तो दोस्तों इसका काम कंप्लीट, देखिए अभी हो गया न्यूट्रल, यहाँ हर चीज़ तैयार है। तो मारते स्टार्ट। ओ भाई स्टार्ट हो। आवाज तो नहीं हो रहा है, थोड़ा बाहर निकालो, इसको बाहर निकाल के तेज दब करते हैं। अभी तो आवाज नहीं कर रहा है फिलहाल, तो गाड़ी भी बहुत भारी है ना। चलो गिराओ मत, जाओ उधर से थोड़ा घूम के आना, जाओ
गाड़ी देख के। तो दोस्तों नेशनल हाईवे पे मेरा बंदा को भेज रहा भी टेस्ट ड्राइव में, अगर आवाज़ करेगा दोस्त तो फिर खुलेंगे, अभी तुरंत खुल देंगे। खुलने में टाइम नहीं लगता, सेटिंग करने में टैंक का जो है ना, बहुत बार हम लोग खुले थे, फिर शुरू में भी खुला था, इसलिए थोड़ा दिक्कत हो रहा है। तो मेरा बंदा चला गया डोमिनल लेके, अभी आके फिर बोलेगा ये गाड़ी सही हुआ या नहीं हुआ। गया, थोड़ा जूम करते फुल जूम कर ले यार, देखो तो मेरा बंदा रॉन्ग साइड से आ रहा है अभी, ये आ गया इंडिकेटर देते हुआ, देखे आवाज नहीं है ना। तो दोस्तों बिल्कुल सही है, गाड़ी अभी ट्रांस हो गया। तो अंदर घुसा वॉश कर लेते, तो यहाँ से साउंड नहीं आ रहा है ना। तो दोस्तों बिल्कुल सक्सेस हो गया, ये प्रॉब्लम जो था सॉल्व हो गया। तो हम लोग झाप बंद कर दे ताकि पानी ना जाए। हाँ, तो अभी हम लोग करेंगे वॉश अच्छा से, जितना टूल्स है ना सब उठा लो टूल। तो दोस्तों बिल्कुल सक्सेस हो गया। चलो, जब मेहनत किए करीब हम लोग 40 मिनट मेहनत किए, ठीक है ना। देखिए पहले स्टार्ट करके थोड़ा सा ऐसा